गाइस आज हमारे पास एक इनबिल्ट एम्पलीफायर और एक 12 इंच का बड़ा सा सबवूफर। तो गाइस आज हम लोग इस एम्पलीफायर से ये वाले सबवूफर को चला के देखने वाले हैं क्या ये चल पाएगा, और चल पाएगा तो कैसा बेस ये दे पाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉट्स का सबवूफर होने वाला है। पीछे से आप देख सकते हैं एयर वेंटेड डिजाइन मिल जाती है, मेटल का चेसी मिल जाता है, 135 mm की मैग्नेट मिल जाती है। तो चलिए फटाफट कनेक्ट करते हैं और सुनते हैं बेस। चलिए गाइस।